95% of the universe is made up of dark energy and dark matter. Scientists are still struggling to find the nature of this dark energy and dark matter. The rest of 4.99% of the universe is invisible interstellar dust, which we can't see. It's mostly hydrogen and helium. The visible matter is just 0.01% of the whole universe, which includes 2 trillion galaxies, hundreds of billions of stars, and trillions of planets. In the universe, Milky Way galaxy is not even a point, and considering this ratio, Earth doesn't even exist. But for thousands of years, humans thought that they were the center of the universe. But it seems that human is just a happening that doesn't even exist for a microsecond in the universe's time. When human beings evolved and developed consciousness,
they started exploring this world. They tried to find meaning and logic in everything, but found themselves to be stuck in a mysterious web called life. Even after exploring this world for thousands of years, man has yet to find the meaning of life. In this never-ending journey, man made many great discoveries and inventions, but it also gave rise to thousands of superstitions, which turned into concrete belief systems, which in turn gave rise to hatred among themselves, resulting in catastrophic wars. If one looks around, everything seems to be a mystery, and the more they try to solve this puzzle, the more mysterious it gets. To enjoy life, it's not necessary to understand it, but there are a few dark moments in everyone's lives that push them into an existential crisis which can't be escaped. Today or tomorrow, they will question their own existence, its beginning and end. Every year, 130 million children are born. 53 million people die. Where are these people coming from and where are they going? How is the recycling of these living organisms done? One of the greatest mysteries of life that's been haunting humans since their inception is, what is death? मृत्यु ही सत्य है और सत्य है भी मृत्यु. जन्म होगा कि नहीं होगा ये अनिश्चित है. कोई नहीं बता सकता कि मेरा जन्म होगा कि नहीं होगा मरने के बाद, लेकिन मृत्यु निश्चित है, ये डेड श्योर है. हर इंसान के एक दिन मृत्यु होगी, आज नहीं कल मृत्यु. मृत्यु तो क्षण क्षण पीछा कर रही है, कब किसको ले लेगी कोई ठीक नहीं. फिर भी होश नहीं इंसान को और कहता है हैप्पी बर्थडे टू यू. मृत्यु का मतलब है एक तरह के शरीर से एक तरह के जीवन को आपने जिया, अनुभवों को जिया, और जो आप कर्म किए हैं उसके अनुसार दूसरा जीवन आपको फिर मिलेगा, आपको सुधार करने के लिए, जीने के लिए. तो मतलब हम आपको कहना चाहते हैं कि मृत्यु जो है यह नहीं माना चाहिए कि अंतिम है. मृत्यु जो है अंतिम चीज नहीं मानी गई है हमारी परंपरा में. जो जन्म लेता है उसे मृत्यु प्राप्त करना ही है, और कर्म का कुछ ऐसा विधान है कि फिर जन्म लेना पड़ता है और फिर जन्म लेके फिर मृत्यु प्राप्त करना पड़ता है. राम कृष्ण जिसे हम भगवान मानते हैं वो भी रह नहीं पाए, एक समय के बाद उन्हें भी जाना पड़ा. तो ये समस्त संसार मुर्दों का गांव है, यहाँ कुछ रहने वाला नहीं है. इसलिए हमें गर्व नहीं करना चाहिए, हमें अत्यंत विनम्र होकर रहना चाहिए. डेथ का अर्थ है कि जो चेतना होती है व्यक्ति की वो जब समाप्त हो जाती है तो उसको हम डेथ कहते हैं. Due to recent scientific developments, it's been established that everything in the universe has the potential to change into something else. There's nothing that is absolute. With enough energy and force, everything can and will change its form. An infant turns into a child into a teenager into an adult, and so on and so forth until their eventual death. Change is the only constant in the universe. Everything, everyone are a part of this continuous process of transformation. Without darkness, light has no meaning. Without death, life has no value. We know what happens between life and death, but what happens between death and life? हर एक आदमी अपने अपने हिसाब से अपने अपनी कल्पनाओं को शब्द देता है. बहरहाल आज तक पूरे संसार में किसी भी व्यक्ति ने मरने के बाद न टेलीफोन किया, ना लेटर डाला, ना ईमेल किया, ना जाके यहाँ से कोई आवाज लगाई. ये तो अटल सत्य हम खुद भोग रहे हैं. हाँ, कुछ लोग बड़े शातिर हैं जो व्यक्ति की प्रत्येक शंका को कैश में बदलना चाहते हैं, उससे खजाना भरना चाहते हैं. उन लोगों ने इस तरीके के भ्रम फैलाए हैं कि अरे तेरा बाप कहाँ है मैं बताऊंगा, और वो उसकी आत्मा शांत है कि दुखी है उसका इंतजाम मैं करूंगा, उसको सुखी मैं करूंगा, उसकी आत्मा को शांत करने का उपाय मैं बताऊंगा. वो उपाय बताता है अपने कल्याण के. मरते मरते जग मुआ,
मुए न जाना कोई, ऐसा होए के ना मुआ बहुरी न मरना होए। कहते हैं कि ऐसा मर जाओ कि फिर दोबारा न मरना पड़े। कुछ ऐसे कर्म कर ले जाओ, कुछ ऐसे व्यवहार कर ले जाओ, कुछ ऐसा शरीर को गढ़ लो, कुछ ऐसे अपने कर्म में ले आओ कि फिर से मृत्यु प्राप्त न करना पड़े और तुम सदगति को प्राप्त कर जाओ, मोक्ष प्राप्त कर लो। हम किसी को ठेस नहीं पहुंचाना चाहते, वही हिंदू धर्म की उपलब्धि है। लेकिन भगवान बुद्ध का धर्म हम बौद्ध धर्म भी नहीं कह सकते, इसलिए भगवान बुद्ध का दिया हुआ गया उनकी बाणी उनका धर्म निर्वाण की तरफ करता है, इशारा करता है। निर्वाण का अर्थ होता है परम ज्ञान, जहाँ सारे अंधकार ही मिट जाए, जहाँ सारी अज्ञानता ही समाप्त हो जाए, जहाँ सिर्फ प्रकाश ही प्रकाश हो, क्षण क्षण प्रकाश हो। और जब अंधकार रहेगा नहीं, प्रकाश ही रहेगा, तब तहां मोक्ष की बात ही नहीं। मतलब कि मृत्यु के बाद अगर जिसको मोक्ष की गति प्राप्त हो जाती है, जिसको हम मोक्ष कहते हैं, सदगति कहते हैं, तो जाहिर सी बात है कि वहां तक पहुंचने के बाद फिर हम जन्म लेंगे ही नहीं, तो मृत्यु हमारी होगी नहीं। और वो स्थिति ऐसी है कि जहाँ पे सुख ही सुख है, आनंद ही आनंद है, दुख बिल्कुल नहीं है, और पता नहीं और क्या क्या बहुत कुछ। कि अगर आपने इस जीवन में योग से, अध्यात्म विद्या से, इन सब चीज़ों से अपने मन को निर्मल बना दिया, अपने कर्म फलों को आपने भोग लिया, अथवा आपने ऐसा जीवन जिया जिसमें कर्म फल की लालसा नहीं थी, केवल एक अभिकर्ता के रूप में, एजेंट के रूप में आपने काम किया, यही आपके हाथ में था और आपने काम किया, तो आपको मुक्ति भी मिल जाएगी। तो दो तरफ रास्ते जाते हैं, एक तो पुनर्जन्म की तरफ मृत्यु के बाद, और दूसरे मोक्ष के तरफ। लेकिन मोक्ष तब तक नहीं मिल सकता जब तक आपके कर्म शेष रहेंगे भोगने के लिए, और शरीर तब तक मिलती रहेगी जब तक आपके कर्म बचे रहेंगे भोगने के लिए। In Hinduism, there is an ashram system, which is a roadmap for those who are in search of the infinite energy. This system divided the human lifespan into four periods. The goal of each period is to fulfill and develop the individual so that at the end of their life, the soul reunites with its creator. This roadmap basically prepares one for the pilgrimage towards death. बर्फ का धर्म है शीतलता, उसका गुण धर्म स्वभाव है शीतलता। बर्फ का स्वभाव शीतलता है। अगर वो अपनी शीतलता, अपना गुण धर्म स्वभाव खो दे तो उसे हम बर्फ नहीं कहेंगे। अगर वो पिघल जाए तो हम बर्फ नहीं कह सकते, तब तो वो तरल हो गया। उसी प्रकार मनुष्य का धर्म मनुष्यता और इंसान का धर्म इंसानियत होता है, जो सार्वजनिक, सार्वभौमिक और सार्वकालिक होता है। सार्वजनिक मीन्स सभी जन के लिए समान, सार्वभौमिक मीन्स सब जगह के लिए समान होता है, और सार्वकालिक मतलब सभी काल, भूत, भविष्य, वर्तमान, तीनों काल के लिए समान होता है, वहीं कहीं भी चेंजिंग नहीं होता। धर्म को लेके बहुत झगड़ा हुआ है, ठीक ना? आप देखिए, कारण यह है कि हम रिलीजन को भी धर्म समझते हैं, लेकिन रिलीजन और धर्म में बहुत अंतर है। रिलीजन का मतलब होता है, जैसे आप देखिए क्रिश्चियनिटी है, इस्लाम है, ज़ोरोस्ट्रिज्म है, जुडेइज्म है, इन लोगों में धर्म इसलिए है कि वो लोग रिलीजन इसलिए वो लोग हैं क्योंकि वो तीन मूल मान्यताएं मानते हैं, जिसको आप कह सकते हैं कि डॉगमास, थ्री डॉगमास मानते हैं हमारे, हम तो यही कहेंगे डॉगमास हैं। वो तीन डॉगमा क्या हैं? थियोलॉजिकल डॉगमा, एक गाड होना चाहिए, एक प्रॉफिट होना चाहिए, और इस प्रॉफिट के माध्यम से गाड का जो संदेश आता है तो एक किताब बनती है, जिसको आप कुरान कहें, अवस्था कहें, तोरा कहें, बाइबिल कहें, वो हमेशा के लिए वो आ गया, ठीक ना? अब उसमें कोई परिवर्तन नहीं हो सकता, वो गाड का वचन है। ये जो मानने वाले मत हैं वो रिलीजन है। धर्म इससे अलग चीज़ है। धर्म का मतलब होता है, जैसे आपने कहा, धर्म का मतलब कर्म,
मतलब ये कि कर्तव्य और जो उत्तरदायित्व तो है पैदा हो जिसकी वजह से आप जिसके लिए आप पैदा हुए हैं और जिसके लिए आप निभाते हुए मुक्ति तक पहुंच सकते हैं वो धर्म है। तो धर्म का मतलब होता है ड्यूटीज एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज, राइटियसनेस इन परफॉर्मिंग योर ड्यूटीज। तो धर्म और कर्म जो है इस तरह से एक ही है। बौद्ध धर्म हिंदू धर्म से अलग कैसे है? टोटली दो बिंदु ये ऐसे हैं कि दूर दूर तक इनका कोई मेल नहीं है। वो एक भ्रामक बात है कि सब धर्म एक समान है, ऐसा नहीं है। सब धर्म एक समान होते तो फिर इतने सारे ईश्वरों की क्या जरूरत थी और ईश्वरों के नाम पर लड़ा जा रहा है उसकी क्या जरूरत थी? कबीर ने देखा कि भाई लोग अपने बूढ़े माता पिता की सेवा करना भूल गए हैं लेकिन मंदिर जा रहे हैं और मिठाई चढ़ा रहे हैं, दूध चढ़ा रहे हैं, मस्जिद जा रहे हैं, अजान लगा रहे हैं। तो कबीर को कहना पड़ा, पाथर पूजे हरि मिले तो मैं पूजू पहाड़, ताते घर की चाकी भली पीस खाए संसार। जो मूर्तियाँ बनती है पत्थर की उसकी पूजा करने से भगवान मिलते हैं, तो क्यों नहीं मैं उससे बड़ा जो पहाड़ है उसकी पूजा करूँ? और उससे बेहतर है घर की चक्की जो पत्थर की बनी हुई होती है, जिसका पीसा हुआ हम खाते हैं, जिससे अन्न मिलता है, हम उसकी पूजा करें। काकर पाथर जोड़ के मस्जिद लई बनाए, ता चढ़ी मुल्ला बाग दे क्या बहरा भया खुदाए। कंकड़ पत्थर जोड़ के तुमने मस्जिद बना लिया और मस्जिद में जाके अल्लाह अकबर जोर जोर से चिल्लाने लगे। नॉइज पॉल्यूशन, क्या तुम्हारा खुदा बहरा है? जबकि कहते हो कि खुदा जर्रे जर्रे में है, भगवान कण कण में है, तो इतना जोर से चिल्लाने की क्या जरूरत है? द थॉट्स, मेमोरीज, सेल्स, एवरीथिंग इन वन्स बॉडी इज अ बाई प्रोडक्ट ऑफ द एक्सटर्नल वर्ल्ड। ऑल थिंग्स कैन बिलोंग टू यू बट कैन नेवर बी यू। Human beings keep going through change in every aspect of life. Even a minute action like breathing takes place when 10 power 22 atoms enter the body and become a part of it. Human body keeps replacing almost every cell in itself, but there is something that never changes or can be replaced. What remains constant in this ever-changing body? What is the essence? What force binds all these elements together so that a human can exist? In the Eastern culture, this binding force is considered the only truth, which is a part of the Brahman, the undivided consciousness, also referred as the ultimate source of energy, and everything else is considered as Maya. Maya ka hi dusra naam sansar hai, ya sansar ka dusra naam Maya hai. Maya, aapka jo man, buddhi aur ahankar hai na, इन तीनों की संरचना है। लगाव और चिपकाव को कहते हैं, मैं मेरे के प्रति लगाव और चिपकाव। जैसे इंसान जब क्या करता है कि मेरा पुत्र, मेरा धन, तो उस जो ही मेरा शब्द कहता है उसके प्रति आसक्ति बढ़ जाती है। आसक्ति समझ रहे होंगे, लगाव चिपकाव उसके प्रति बढ़ जाता और यही माया में कन्वर्ट हो जाता। हम जिस प्रकार होते हैं, जैसा सोचते हैं, वैसा ही दूसरों को देखते हैं, और ये बातें कहीं ना कहीं माया के विषय में ही है। ये समस्त चीज़ें माया है, वो माया ही ऐसी है कि हमें खुद को जानने नहीं देती है। तो जब माया से थोड़ा परे होंगे, माया को बगल हटाकर हम बात करेंगे, माया के साथ रहते हुए निर्लिप्त भाव से, जैसे कमल कीचड़ में रहता है, कीचड़ से निर्लिप्त रहता है, उसी प्रकार हमें भी माया के साथ रहना ही पड़ेगा। क्योंकि हमारी जो सत्ता है इस संसार में, पंचभौतिक इस संसार में, हम माया के बिना रह ही नहीं सकते हैं, लेकिन उसके साथ रहते हुए भी हमें उसके साथ नहीं रहने जैसा रहना होगा। एक बार परमा वो राम तीर्थ ने वो का एक शिष्य था, उसने कहा कि गुरु जी आप कहते हैं कि माया दिखाएंगे, आप माया दिखा दीजिए। गुरु जी बड़े परेशान हो गए, कैसे इसको दिखाएं? तो उन्होंने कहा अच्छा ठीक है सवेरे आना। तो सवेरे नहाने के समय जब सब लोग जो है गोदावरी नदी के किनारे वो नहाते हैं, उस समय वो निकले बोरे बोरे,
तो वो एक पेड़ को जो एकदम सटा हुआ था तट पर पकड़ के लगे चिल्लाने, बचाओ बचाओ, मार रहा है, बचाओ। सारे लोग सुने कि अरे भाई महात्मा जी को मार रहा है, तो लोग इकट्ठा हो गए, उसको पकड़ के पीटने लगे। वो कहे कि नहीं नहीं मारो, ये कुछ नहीं किया है, मैंने ही ऐसा किया जानबूझ के। तो लोगों ने छोड़ा। तो गुरु जी ने पूछा, तुमने माया देखा? ये दिखाई नहीं देती, ये कुछ होती नहीं है, लेकिन ये प्रभाव डालती है, ठीक ना? पिटाई तो होगी तुम्हारी, ठीक ना? कुछ भी नहीं किए थे तुम, हैं? तो इस तरह से माया जो है वो आपके मन की संरचना है। जनता ऐसी है, जैसे कहते ना कुत्ते की दुम, 7 बरस नाली में रखी, यानी कि पाइप में रखी लोहे के, और जब बाहर निकाली तो टेढ़ी की टेढ़ी। ये नहीं सुधरते। कितने महापुरुष आए, सैकड़ों महापुरुष आए, लाखों महापुरुष आए, इनको सुधार कर गए कि मौत के बाद भैया कुछ नहीं होता, मगर ये मौत के बाद के जीवन की खुशहाली में ही लुटते रहते हैं, इस वर्तमान जीवन को नरक बनाए रहते हैं, वो किसी के काम का उसको बनाते नहीं, और मरने के बाद का जो जो कुछ है नहीं, उसी के जुगाड़ में कुछ लोगों को मालोमाल करते रहते हैं, और खुद अपने अपनी कमाई को और अपने बच्चों की कमाई को लुटाते रहते हैं। There is a school of thought called Charvaka, which says people don't know anything before birth, nor do they know anything after life. Then why are they wasting their time in all these things? Eat, sleep, make love, borrow money and enjoy life. After death, nothing exists, not even your debt. It rejected the concept of moksha, and it also didn't believe in anything that can't be touched or seen. This school of thought was completely opposite to the other school of thoughts, which considered righteousness as the art of living. But Charvaka advocate materialism and hedonism and consider this pursuit of a stress-free life as the art of living. पूरे ब्रह्मांड में अकेला मानव ही एक ऐसा है जिसके पास सोचने की, चिंतन करने की, मनन करने की शक्ति होती है, इसीलिए उसे मन से मनुष्य कहा गया है, मानव कहा गया है। ये दूसरे पशु पक्षी कुछ महसूस तो करते हैं, भूख महसूस करते हैं, सर्दी गर्मी महसूस करते हैं, मैं गीले में बैठूं कि सूखे में बैठूं, ये महसूस करते हैं, मगर ये महसूस नहीं करते जिस तरीके से हम यहाँ बैठ करके सारे संसार की बातें कर रहे हैं, अपने नफे नुकसान की योजना बना रहे हैं। या व्यक्ति जब विध्वंसक हो जाता है तो अपने अपने मुकाबले किसी को खड़े नहीं होने देना चाहता, उसको विध्वंस करने की उस सोचता है। तो ये मानव के पास ये शक्ति है, दूसरे प्राणियों के पास नहीं है, इसीलिए मानव तो भगवान बुद्ध ने भी एक दुर्लभ उपलब्धि माना है, मानव जीवन को एक दुर्लभ उपलब्धि माना है। और जब ये आपको मिली गई है तो इसका सदुपयोग मानव कल्याण में, प्राणी कल्याण में होना चाहिए। ये संसार जो है वो शारीरिक है, और शारीरिक कहने का मतलब ये है कि कर्मों के बल पर चलता है। तो जीवन स्वयं ही एक क्रिया एवं जीवनम, प्रक्रिया है कर्म करने की, और जब प्रक्रिया समाप्त हो जाती है तो उसको कहते हैं कि सिद्ध हो गया जीवन, उसी सिद्धि को आप मुक्ति कह सकते हैं। लेकिन जीवन सिद्ध करने के लिए आपको यह मानना पड़ेगा कि मुक्ति कोई अलग चीज़ नहीं है, जीवन इस जीवन को एक परफेक्शन तक पहुंचाने के पहले की कड़ी है, उसके बाद दूसरे जीवन में प्रवेश का शुरुआत है। ये चार योगियों से, योगिक से यह शरीर का निर्माण हुआ है, और ये योगिक अपने योगिकों में विलीन हो जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं। उसके पहले का जो प्रोसेस होता है वही जीवन जीने की कला होती है कि उसे हम कैसे जिए, और इस मृत्यु का साक्षात्कार व्यक्ति कर सकता है। भगवान ने कहा कि यह जीवन अनित्य है, परिवर्तनशील है, इसे आप जान सको। जब तक आदमी देखता नहीं है, जब तक आदमी उसकी अनुभूति नहीं करता है, तब तक उसे एहसास भी नहीं होता है। तो भगवान अनुभूति के लिए, एहसास के लिए श्मशान घाट पर भेजते थे कि जैसे आदमी देखेगा तो उसकी अनुभूति कर सकेगा कि नहीं, मेरी भी मृत्यु होगी, और जब इसका अनुभूति कर लेगा तो वो गलत कामों से बच जाएगा। कह रही भाई क्यों काम करना, एक दिन तो मरना ही है, तो ये हम धन दौलत जुटा के क्या करें, जाना ही है, कि ये हम गलत काम करके क्या करेंगे। तो गलत कामों से
गलत आचरण से इंसान बचेगा। जिन ढूंढा तिन पाइया गहरे पानी पैठ, मैं बौरा डूबन डरा रहा किनारे बैठ। जिनको जिस चीज की तलाश है उस चीज को वो प्राप्त कर सकता है। कैसे? गहरे पानी पैठ, बिना थके हुए, बिना समस्या से डरे हुए, अनवरत अगर वो लगा रहे तो जरूर प्राप्त कर लेगा। मैं बौरा डूबन डरा, और किसी प्रकार की समस्या से अगर आप हार मान गए और किसी प्रकार की कोई चीज़ आपको परेशान कर रही है, आप उससे मानकर आप रुक गए, तो उस चीज़ को आप बिल्कुल कतई प्राप्त नहीं कर सकते। तो कबीर की इस साखी को लेकर हम कुछ भी कर सकते हैं, अनवरत लगे रहकर, बिल्कुल बिना डरे बिना थके, अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते हुए हम अपने चीज को प्राप्त कर सकते हैं। बुद्ध कहते हैं, मैं अंतिम बुद्ध नहीं हूं, मैं प्रथम बुद्ध भी नहीं हूं, मुझसे पहले 27 बुद्ध हो चुके हैं, मैं 28वां बुद्ध हूं, और आगे समय में भी आएंगे। और बुद्ध एक सबसे बड़ा अपने पराक्रम का, अपनी वीरता का प्रमाण क्या देते हैं कि मैं बुद्ध बन गया, एक विशेष मार्ग पर चला। मगर बुद्धांकुर हर एक व्यक्ति के अंदर है, बुद्ध बनने का अंकुर वो अगर विकसित हो जाए, यानी कि एक निर्धारित मार्ग पर वो चले, उसका अनुशीलन करे, उसका पालन करे, उसका अनुसरण करे, तो वो भी बुद्ध बन सकता है। Everybody knows that they are going to die, but nobody believes it. The truth is, once we learn how to die, we learn how to live. Osho said that death was the most misunderstood phenomenon, as people thought of that it was the end of life. Everyone is afraid of death, and it's contagious as well. A child gets infected with this fear as everyone around them are sick with it. They don't even want to talk about death. The two great taboos in the world are sex and death. It's strange why people avoid talking about these things. Maybe because they are deeply connected, as sex initiates life and death announces the end of it. In life, people can be poor or rich, but death is a great equalizer. The greatest communism is in death. Howsoever you live makes no difference. Death happens equally. In life, equality is impossible. In death, inequality is impossible. मृत्यु से जो डर लगता है वो इसलिए कि हमको ये लगता है कि जीवन छूट रहा है, यह भाव नहीं आता है कि एक दूसरे जीवन का शुरुआत हो रहा है, इसीलिए मृत्यु भयानक लगती है। तो मृत्यु हमारे यहाँ कोई बुरी चीज़ नहीं है, और कोई जीवन की समस्याओं का समाधान नहीं है। ये भी नहीं है कि मृत्यु के बाद पुनर्जन्म नहीं होता है, जैसे पाश्चात्य संस्कृति में यूरोप और अमेरिका के लोग कहते हैं। सो मेनी प्रॉब्लम्स एंड दी प्रॉब्लम्स आर मेकिंग दी लाइफ वर्स्ट, सो लेट इट किल, तो वो मार देते हैं, सुसाइड कर लेते हैं। मेरे यहाँ सुसाइड कोई समाधान नहीं है, क्योंकि सुसाइड करने पर इस देह से जितना भोग है उसको भोगने के लिए पुनः आपको जन्म लेना पड़ेगा, जो इस शरीर से आप भोग सकते थे। मरते समय आप देखे होंगे कि अमूमन आदमी के अंदर आंसू बहते हैं। जब आदमी मरने लगता है तो उसकी माया ज़्यादा हो जाती है। आप कभी किसी मृत्यु व्यक्ति के पास आप खड़े हैं, अपने जो सगे संबंधी या उनके सगे संबंधी खड़े रहे हों, और वो व्यक्ति मरने के करीब में हो और होश में हो, मरने के करीब में हो, तो आपने उस व्यक्ति के चेहरे को कभी देखा, कभी आपने जीवन में देखा? आप देखिए तो आप देखेंगे कि उसके आँख से आंसू निकलेगा। अगर वो बोल नहीं पाएगा, अगर बोलेगा हाथ चलेगा तो तुरंत हाथ बढ़ाता है, यानी उसकी ममता इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है, उसकी मोह इतना ज़्यादा बढ़ जाता है, कहने वाली बात नहीं। और भगवान ने कहा जब आदमी मोह ममता में होता है तो दुख का कारण बनता है, उसका दुख अपार हो जाता है, अपार कष्टों में मरता है। कोई आदमी मरना चाहता है क्या? लेकिन भगवान ने कहा कला है मरना भी, अरे ऐसा मरो कि एकदम समता में मरो, प्रफुल्लित होके मरो ना, हंसते हंसते जीवन को दे दो। क्या हंसते हुए कभी ने किसी ने जीवन दिया? टू मेक यूर सेल्फ रेडी टू वेलकम द सिंड्रोम ऑफ डेथ, इससे तो बड़ी कोई बात हो नहीं सकती ना। तो उसको इसीलिए कला कहा गया, वो तो सबसे बड़ी कला है। जो जीवन जीना एक कला है,
और मृत्यु से मुकाबला करने के लिए स्वयं को तैयार करना ये उससे भी बड़ी कला है। तो इसलिए जो चीज टल नहीं सकती उसको रो रो के स्वीकार करें या उसको स्वागत के लिए खड़े होकर के उसका आलिंगन करें। तो ये आलिंगन करने लायक बनना, इससे बड़ी कला कोई है नहीं। मृत्यु से तो छुटकारा संभव नहीं, लेकिन मरने की भी एक कला है, जैसे जीने की कला है। मरने की कला है शांत मौन ध्यान में मरना। जीने की भी वही कला है, ध्यान से जियो, जितने दिन शेष हैं ध्यान में जियो, शांत मौन जागे हुए, ताकि शांत मौन जागे हुए मर भी सको। जो शांत मौन मरने में समर्थ हो जाता है वो जानता हुआ मरता है कि मैं नहीं मर रहा हूं, वह जागा हुआ मरता है कि देह छूटी मन छूटा, मगर मैं तो वही का वही हूं, चैतन्य तो वैसा का वैसा है, अछूता। चैतन्य की इस शाश्वतता को जिसने देख लिया उसके जीवन में आनंद की बरखा हो जाती, फूल ही फूल झर जाते अमृत के। वैसे ही फूल तुम्हारे जीवन में भी झर सकते। मृत्यु के इस भय का उपयोग कर लो, इसे शत्रु मत मानना, यह मित्र है, मृत्यु भी मित्र है। अगर समझ हो और ना समझी हो तो जीवन भी शत्रु हो जाता है। महावीर ने कहा है व्यक्ति अपना ही मित्र है अपना ही शत्रु। अगर हम जाग कर उपयोग करना सीख जाएं जीवन की सारी संभावनाओं का, जिनमें मृत्यु की संभावना भी सम्मिलित, तो हम अपने मित्र हैं, नहीं तो हम अपने शत्रु। इस दुनिया से बहुत लोग, अधिक लोग गंवा कर ही लौटते। रामनाथ, कोई जरूरत नहीं कि तुम भी गंवा के लौटो, कमा कर लौट सकते हो। जागो, समय रहते जागो।